एक आदमी ने एयरपॉड निगल लिया जब वो सो रहा था। जब वो उठा तो उसे एहसास हुआ कि उसका एयरपॉड खो गया है और वो हर जगह ढूंढने लगा। तो उसने चॉकलेट मुंह में ली, लेकिन वो चॉकलेट अंदर तक नहीं जा रही थी। तो वो तुरंत डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर ने चेक किया। एयरपॉड से कुछ आवाज आ रही थी और वो आवाज थी, भक्त मंडळीने पत्र पाठविले गणेश गल्लीला आणि पत्र वाचून आनंद झाला मुंबईच्या राजाला। पत्र वाचून आनंद झाला मुंबईच्या